सब लोग कह रहे हैं कैट की प्रिपरेशन के लिए दी फर्स्ट स्टेप लेना बहुत ज़रूरी है, लेकिन क्या है ये फर्स्ट स्टेप? कहाँ से शुरू करें? कैट 2025 का फर्स्ट स्टेप राइट प्रेपरेशन से नहीं बल्कि स्मार्ट प्रेपरेशन से होगा। और स्मार्ट प्रेपरेशन का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है ट्रेंड को समझना। इसीलिए सुपरग्रैड्स कैट यूट्यूब चैनल लेके आ रहा है ट्रेंड एनालिसिस सीरीज फॉर कैट 2025, जहां हम ब्रेक डाउन करेंगे पिछले 5 इयर्स के कैट के पेपर्स फ्रॉम कैट 2020 टू कैट 2024। क्वांट, VARC और DILR के हाई फ्रीक्वेंसी क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और नए एग्जाम ट्रेंड्स, यू विल get it all on 1st, 2nd and 3rd of May only on Supergrads Cat YouTube channel. तो May के month में take the first step for your Cat 2025 preparation with Supergrads. So आज का first step है Supergrads YouTube channel को subscribe करना, so that you don't miss out on the important academic series that we are bringing for you in the month of May. So stay tuned on Supergrads Cat YouTube channel and let's take the first step for your Cat 2025 preparation together.